जैसे ही मैं न्यूज बनाने के लिए निकला, मेरे कानों में एक अजीब सी आवाज आई। वो आवाज किसी ट्रेन की थी। मेरे साथ मौजूद मेरे दोस्त ने भी कहा, मुझे लगता है बली ट्रेन की आवाज आ रही है। मैंने भी कानल गाकर सुना और वाकई वही आवाज मुझे भी सुनाई दी। फौरन मैं दौड़ पड़ा कि शायद कोई वीडियो बना सकूं ताकि से न्यूज का हिस्सा बनाया जा सके। जब मैं वहां पहुंचा जहां से आवाज आ रही थी, तो हैरत की बात यह थी कि वहां कोई ट्रेन नहीं थी। मैंने सोचा शायद ट्रेन आगे निकल गई हो। चनांचा में भी आगे की तरफ चल पड़ा। काफी दूर तक आने के बाद भी कोई ट्रेन नजर न आई। तब मैंने पीछे मुड़कर देखा, मगर वहां भी कुछ नहीं था। मैं चलते चलते एक स्टेशन के करीब आए, एक पर इन सीकर सी पर बैठ गया। दाएं जानब देखा तो कुछ न था। बाएं जानब निगाह दौड़ाई तो वहां भी खामोशी छाई हुई थी। मैंने गहरा सांस लिया और सोचा खबर लुट जाना चाहिए। जब मैं घर की तरफ रवाना हुआ तो रास्ते में खजियाद होकल गया। जब आखिर घर पहुंचा तो मेरे हाथ कुछ भी न था। ना कोई वीडियो, ना कोई खबर। यूं ये वाकया एक न्यूज रिपोर्ट ना बन सका, बल्कि एक पुरस्कार कहानी बन गया। एक ऐसी कहानी जिसमें सिर्फ आवाजें थीं, खामोश रास्ते थे और एक इन दिखी ट्रेन का राज।